सब लोग एक्सरे देखते हैं वो स्पेसिफिक जगह पे ट्रीटमेंट होता है। जब लोगों को मालूम है कि इसी जगह पे ट्रीटमेंट करना है, अभी तो सिर्फ आप लोग सिखाने के हिसाब से मोस्टली मैं सारे पेशेंट को हमारा एक्सरे मांगता हूँ, उसके बगैर मैं पेशेंट को हाथ लगाता ही नहीं। बराबर अपने को मालूम पड़ता है एक्चुअली कौन सा बोन वीक है और जो नहीं। अपने को उससे बोन की डेंसिटी समझ में आती है कि बोन की डेंसिटी क्या है। ऑस्टियोपोरोसिस होता है ना तो पेशेंट का टूट जाता है। दूध है ना।